السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين وقال النبي صلى الله عليه وسلم ألحق الفرائض بأهلها فما بقي فهو لأولى رجل ذكر أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم محترم علماء کرام ذمہ داران اسلامک انفارمیشن سینٹر ممبئی ذمہ داران جامع مسجد اہل حدیث مومن پورہ تمام حاضرین و سامعین اللہ رب العالمین کی بے شمار حمد و ثنا کے بعد کائنات کے اور ہم سب کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار درود و سلام نازل ہو جنہوں نے ہمیں اور آپ کو اسلام کا ایک ایسا جامع نظام عطا فرمایا جو ہمارے اور آپ کے عقیدے کی اصلاح عبادات کی اصلاح کے ساتھ ساتھ بندوں کے معاملات کی اصلاح بھی فرماتا ہے اور اس میں احسان کے ساتھ انصاف اور عدل کا حکم عطا فرماتا ہے۔ آج کی عظیم الشان کانفرنس جو اسلام کے نظام وراثت کے تعلق سے اس عظیم الشان مسجد کے اندر انعقاد پذیر ہے، میں اس کے تمام منتظمین کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے اسلام کی حقانیت کو اور اسلام کے نظام عدل کو اجاگر کرنے کے لیے اور ایک بہت ہی حساس مسئلے پر گفتگو کے لیے اس عظیم الشان کانفرنس کو منعقد کیا ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ان تمام لوگوں کی کاوشوں کو اور ان کی محنتوں کو قبول فرمائے اور ہمیں اور آپ کو اپنے دین اسلام کے اس نظام عدل سے جڑنے کی سعادت اور توفیق عطا فرمائے۔ میرے دینی بھائیوں اور دوستو، اسلام سے پہلے زمانے جاہلیت کا جو نظام وراثت کے تعلق سے عرب کی سرزمین پر، مکہ کی سرزمین پر موجود تھا، اسی کے خاتمے کے لیے اللہ رب العالمین نے اسلام کا یہ عادلانہ نظام وراثت ہمیں اور آپ کو قرآن مجید کے ذریعے سے اور پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت مطہرہ کے ذریعے سے عطا فرمایا۔ اہل عرب کے یہاں ایک دستور یہ تھا کہ عورت کو سماج میں کوئی رائٹ اور کوئی حق حاصل نہیں تھا۔ اسلام نے عورت کو نہ صرف یہ کہ اس کا حق اور رائٹ عطا فرمایا بلکہ سماج میں عورت کو احترام کا اور انسانیت کا ایک بہت بلند مقام اللہ رب العالمین نے عطا فرمایا، اور دوسری بات یہ تھی کہ اگر وہ عورت
जिंदा दरगोर होने से बच जाती, समाज के अंदर मौजूद रहती, तो उसे माल में तसर्रुफ का किसी भी तरीके से कोई हक और राइट हासिल नहीं था। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जमाने जाहिलियत के इस निज़ाम को भी बातिल करार दिया और औरत को अपने माल में तसर्रुफ का हक कामिल अता फरमाया। और तीसरी चीज़ जमाने जाहिलियत में ये राइज थी कि औरत को विरासत में अपने अहले खाना के वफात पा जाने वाले शख्स की मीरास में, जायदाद में हिस्से का और हक का कोई राइट हासिल नहीं था। इस्लाम ने इसे भी बातिल करार दिया और इस तरीके से औरत का मकाम समाज और मुआशरे के अंदर इस्लाम ने इस मकाम पर ला करके खड़ा किया कि वो रहती दुनिया तक के लिए एक मिसाली तारीख बन गई और औरत को एक मिसाली खातून की शक्ल में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह मकाम अता फरमा दिया। आप आयते मीरास के हवाले से मुफस्सिरीन की तफसीरों का मुताला करेंगे तो आपको ये बात मालूम हो जाएगी कि जमाने जाहिलियत में अगर कोई आदमी वफात पा जाता था तो घर का बड़ा आदमी पूरे जायदाद का हकदार होता था, अगर छोटे भाई हैं, छोटे बच्चे हैं, तो उनको जायदाद में हक नहीं दिया जाता था। सारा राइट बड़े को, कबीर को हासिल होता था। जो अकबर होता था, सबसे बड़ा होता था, उसको यह हक हासिल होता था। अगर किसी आदमी की वफात हो जाती, घर के अंदर मर्द भी हैं औरतें भी हैं, तो औरतों को मीरास के अंदर कोई राइट नहीं था, सिर्फ मर्दों को यह हक जमाने जाहिलियत के लोगों ने अता किया था। औरत को महरूम कर दिया जाता था, औरत को यह हक हासिल नहीं था कि अपने बाप के, अपने अजीज की जायदाद में उसको कोई भी हिस्सा दिया जा सके। अगर बालिग और नाबालिग जिंदा रहते थे तो नाबालिग को जायदाद में, मीरास में कोई हिस्सा जमाने जाहिलियत में नहीं दिया जाता था। सारा हिस्सा वो उस आदमी के हक में जाता था जो बालिग होता था। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह आयत करीमा सूरे निसा के अंदर और मीरास की मुफस्सल आयतें नाजिल की ताकि जमाने जाहिलियत का ये जालिमाना रिवाज, जमाने जाहिलियत का ये जाबिराना निज़ाम, जमाने जाहिलियत का ये जाहिलाना निज़ाम इस रूए ज़मीन से नेस्तो नाबूद कर दिया जाए। औरत को उसका हक अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दिया, बड़े के साथ छोटे को उसका हक अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दिया, बालिग के साथ नाबालिग को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसका हक इस रूए ज़मीन पर अता फरमाया। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयत मीरास के पैराए में चार बातें जिक्र की। जहां अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मीरास की आयतों का जिक्र फरमाया है, पहली बात का जिक्र अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किया है, नसीबम मफरूजा, ये ऐसा हिस्सा और राइट है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से लागू किया गया। और दूसरी जगह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जहां आयत मीरास का जिक्र फरमाया है तो इख्तिताम पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिक्र किया कि वसीयतम मिनल्लाह, ये अल्लाह की तरफ से वसीयत, युसीकुमुल्लाह, अल्लाह तमाम लोगों को वसीयत कर रहा है। और उलमा जानते हैं कि अल्लाह की वसीयत का माना है तफसीर के यहां ईजाब होता कि अल्लाह का ये हुक्म वजूबी है, अल्लाह वाजिब कर रहा है, अपने बंदों के ऊपर फर्ज करार दे रहा है। और तीसरी जगह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस बात का जिक्र फरमाया कि अगर कोई आदमी इस निजाम से इन्हिराफ करेगा तो उसकी सख्त सजा मुकर्रर है। उमन यतअद्दा हुदूद अल्लाह, उमन यतअद्दा हुदूद अल्लाह, जो अल्लाह के इस मुतय्यन करदा हक से, जो राइट अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दिया है वो हक है। औरत को राइट है, बेटी को राइट है, बहन को राइट है, भाई को राइट है, नाबालिग बच्चे को राइट है, मर्द को राइट है, माँ को राइट है, बीवी को राइट है। जहां जहां अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मीरास के अंदर औरत को, मर्द को, बच्चों को, बड़ों को राइट दिया है, इस राइट से अगर कोई आदमी इन्हिराफ करेगा तो ये निजाम अदल से, अल्लाह रब्बुल आलमीन के निजाम एहसान से इन्हिराफ शुमार किया जाएगा और इसकी बहुत सख्त सजा है। कुरान मजीद में इसके बारे में बहुत सख्त वईद वारिद है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जमाने जाहिलियत के इस निज़ाम को ख़त्म करके
इस्लाम के अदल पर मबनी और एहसान पर मबनी निजाम को मीरास के आयतों के जरिए से हमें और आपको अता फरमाया। हमें और आपको अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्रगुजार होना चाहिए कि जमाने जाहिलियत के उस निजाम को अल्लाह ने खत्म कर दिया, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आज जमाने जाहिलियत के वो सारे निजाम हूबहू हमारे और आपके समाज में मीरास और प्रॉपर्टी की तकसीम के हवाले से, जायदाद के हवाले से मौजूद है। औरत को जायदाद में कोई हक नहीं, चाहे वो बीवी के रूप में हो, चाहे वो मां के रूप में हो, चाहे वो बेटी के रूप में हो, चाहे वो बहन के रूप में हो, औरत को जायदाद में कोई हक नहीं है। बहुत सारे लोग हमारे और आपके समाज में अक्सरियत ऐसी है कि जब किसी की वफात हो जाती है तो नरीना औलादें मर्द हजरात बंद कमरे में बैठ करके मीरास को आपस में तकसीम कर लेते, औरतों को उसकी खबर देना भी गवारा नहीं करते, औरत को उस मजलिस में शरीक करना भी गवारा नहीं करते, चे जाए कि उसको मीरास में हिस्सा दिया जाए, चे जाए कि उसका हक उस तक पहुंचाया जाए। मेरे भाइयों, ये जमाने जाहिलियत का निजाम बाकी है कि नहीं बाकी? ये समाज में बाकी है। अगर मां घर के अंदर मौजूद है तो मां को मीरास में, वालिद की मीरास में हिस्सा नहीं दिया जाता है उसकी वफात के बाद। शौहर के इंतकाल के बाद बीवी को राइट नहीं है, बीवी को हक नहीं है। अगर बहन और बेटी है खास तौर पर तो उसको बदरजे औला जायदाद से महरूम कर देना ही हमारे यहां आयन इंसाफ। तो जमाने जाहिलियत के जिस निजाम को इस्लाम ने खत्म किया था और जिस निजाम के खात्मे के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस्लाम को बरपा किया था और प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत हुई थी, वो हमारे और आपके समाज में आज कहीं ना कहीं पाया जाता है। इसलिए हमें और आपको इस्लाम के निजाम अदल की तरफ लौटना चाहिए। ये कॉन्फ्रेंस इसलिए बुलाई गई है ताकि हमें और आपको बताया जाए, समाज के लोगों को बताया जाए कि मीरास की तकसीम के ताल्लुक से हम और आप बहैसियत मुसलमान होकर के, जिम्मेदार शहरी होकर के, घर के गार्जियन होकर के, जायदाद के मालिक होकर के, नरीना औलाद होकर के, मर्दों का टाइटल लगा करके ये जो जायदाद समेट रहे हैं और औरतों को इससे महरूम कर रहे हैं, ये जुल्म की एक बहुत बड़ी किस्म है, ये जुल्म की एक बहुत बड़ी शक्ल है जो हमारे और आपके घरों के अंदर मौजूद है। मेरे भाइयों, अल्लाह के आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो यहां तक बयान फरमाया है कि अलहिकुल फराइद बेअहलिहा, सिर्फ बांटना नहीं है, मीरास को तकसीम नहीं करना है, सिर्फ मीरास को तकसीम करने के बाद शरीयत के निजाम के मुताबिक जिसका जो राइट और हिस्सा बनता है उस तक पहुंचाना भी है। अलहिकुल फराइद बेअहलिहा, जो जिसका हकदार है उसको उतना दे दो, उस तक उतना पहुंचा दो। आज तो खबर भी नहीं दी जाती और बहुत सारे लोग तो इतने बड़े जालिम हैं कि इस्लाम के निजाम मीरास के साथ खिलवाड़ भी करते। बाप की वफात हो जाती है तो बाप की वफात के बाद वो मीरास को तकसीम कर लेते, औरतों को छोड़ करके, बेटियों को, बहनों को छोड़ करके मीरास को तकसीम कर लेते। और जब उन्हें ऐसा महसूस होता है कि मीरास में उनका हिस्सा कम लगा है तो वो फिर कुरान और हदीस की तरफ भागते हैं, मुफ्तियाने किराम की तरफ भागते हैं। और जब उनसे ये कहा जाता है कि आपकी इस बाप की जायदाद में, वफात पाने वाले शख्स की जायदाद में घर की औरतों का भी हिस्सा है, बहन का भी हिस्सा है, बेटी का भी हिस्सा है, तो फिर ऐसे छुपते हैं, ऐसे छुपते हैं कि ना शरीयत का पता रहता है, ना वसूलों का पता रहता है, ना जाब्ते का पता रहता है। मैं आपको एक छोटा सा वाकया अपना बताऊं, उसके बाद अपनी बात खत्म करूं। एक साहब ने अपने वालिद की वफात के बाद इसी बंबई शहर में अपने वालिद की जायदाद के बारे में फतवा दरियाफ्त किया। मैंने उन्हें कहा कि आप तशरीफ लाएं, वो आए तो उन्होंने बताया कि हम बच्चों ने, मर्दों ने बैठ करके, भाइयों ने बैठ करके मीरास ऐसे ऐसे तकसीम कर ली, मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरा हिस्सा कम है, मैं ये चाहता हूं कि कुरान और हदीस की रोशनी में जो फैसला अल्लाह ने, अल्लाह के नबी ने दिया है वो आप फतवा लिख करके दे दें तो मैं उसे मानने के लिए तैयार हूं।
मैंने सिर्फ इतना पूछा था कि आपने जब उस जायदाद को बैठ करके भाइयों ने तकसीम किया तो बहनों को आपने बुलाया था, इत्तला दी थी, बेटियों को आपने बुलाया था, इत्तला दी थी? कहा नहीं बुलाया था, उनकी क्या जरूरत, उनको भी बुलाना चाहिए। मैंने कहा उनका भी हिस्सा है। तो कहा मौलाना साहब उनका जब हिस्सा है तो मेरा हिस्सा तो और कम हो जाएगा। अल्लाह की पनाह। मैंने कहा आप कुरान और हदीस की रोशनी में फतवा लेने के लिए आए हैं तो कुरान और हदीस की रोशनी में मैं जो फतवा लिखने वाला हूं वो आपके बाप की जायदाद में बेटों की विरासत के साथ बहनों का भी हिस्सा लगाया जाएगा और बहनों का भी हक लिखा जाएगा। तो उन्होंने कहा ठीक है, मैं जाता हूं भाइयों से मशवरा करता हूं और फिर उसके बाद आपके पास आता हूं तो आप फतवा लिख दीजिएगा। अल्लाह की कसम है 14-15 साल से ज्यादा का अरसा हो गया, वो आदमी आज तक नजर नहीं आया। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, ये इस्लाम के निजाम के साथ खिलवाड़ है। इस्लाम ने हमें और आपको जो हुक्म अता फरमाया है, जो निजाम अता फरमाया है, वो इस कायनात का सबसे बेहतरीन निजाम, और हम मुसलमान होने की हैसियत से भी इसको मानने के लिए तैयार नहीं। अपने शहवात के हिसाब से, अपने ख्वाहिशात के हिसाब से, अपनी अपनी तबीयतों के हिसाब से फतवा भी चाहते, अपनी अपनी तबीयतों के एतबार से मीरास का फतवा भी चाहते हैं। इसलिए मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, हमें और आपको सबसे पहले अपने जहनों को दुरुस्त करना होगा, अपनी सोच को, अपनी फिक्र को दुरुस्त करना होगा, और ये यकीन रखना होगा कि इस्लाम ने हमें और आपको मीरास में जो हिस्सा दिया है, मुकर्रर किया है, चाहे वो ज्यादा हो, चाहे वो कम हो, चाहे वो बेटी के साथ मिले, चाहे वो बहन के साथ मिले, चाहे वो माँ के साथ मिले, वही हमारे लिए इंसाफ है, वही हमारे लिए कुरान है, वही हमारे लिए शरीयत है, वही हमारे लिए अल्लाह का निज़ाम है, और उसी को हम फॉलो करेंगे तो हम दुनिया के अंदर भी कामयाब होंगे और आखिरत के अंदर भी कामयाब होंगे। इसलिए मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, हमें और आपको इस्लाम के निज़ाम विरासत को समझने और मानने के लिए पहले अपनी सोच को बदलना होगा, औरतों के ताल्लुक से अपनी सोच को बदलना होगा, माल की हिर्स और तमा के ताल्लुक से अपनी सोच को बदलना होगा, और इस्लाम के निजाम एहसान को और निजाम अदल को दिल की गहराइयों से मानना होगा। अगर वो हमारे खिलाफ जाता है तो भी मानना होगा, हमारे हक में आता है तो भी मानना होगा। आखिरी बात कहकर के अपनी बात खत्म करता हूं। निजाम विरासत का ताल्लुक ये हुकूक से है, और हुकूक का मामला ऐसा है कि हुकूक को देना भी पड़ता है और लेना भी पड़ता है। हुकूक के अंदर दोनों चीजें हैं। आपका हक निकलता है तो आप हक लीजिए, आपके ऊपर किसी का हक निकलता है तो दे दीजिए। हमारे यहां क्या चल रहा है, सिर्फ एक वन साइड। अगर हक निकल रहा है तो लाठी लेकर के खड़े हैं, तलवार लेकर के खड़े हैं, कोर्ट में जाने के लिए तैयार हैं, मुकदमा करने के लिए तैयार हैं, कचहरी में जाने के लिए तैयार हैं। और अगर किसी का हक हमारे ऊपर निकलता है, किसी का राइट हमारे ऊपर निकलता है, तो वो हमें समझ में नहीं आता, ऐसा हो गया, वैसा हो गया। मेरे भाइयों, हक हम देने की भी कोशिश करें और हक हम लेने की भी कोशिश करें, निजामे विरासत में जो अल्लाह ने हमारा हक लगाया है उसे हम लें, खुश दिली से लें, और जो दूसरों का हक उसमें लगाया गया है उसे हम खुश दिली से, ये समझते हुए कि यही शरीयत है, यही अल्लाह का कानून है, सुन्नत है, अल्लाह के बंदों तक पहुँचा दें। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इस कॉन्फ्रेंस को कामयाबी तक पहुंचाए और उन तमाम लोगों की मेहनतों को कबूल फरमाए जिन्होंने अपनी मेहनतें इसमें सर्फ की हैं। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।